નમસ્કાર આપ જોઈ રહ્યા છો નિવેદન કરનાર ભાજપના રૂપાલાની ટિકિટ રદ કરવાની માંગ ઠેર ઠેર થઈ રહી છે અને ત્યારે આણંદ જિલ્લામાં પણ ક્ષત્રિય સમાજ દ્વારા મોટી સંખ્યામાં લોટિયા આવેલ પ્રતિમા એકત્રિત થઈ અને આણંદ જિલ્લા કલેક્ટરને આવેદનપત્ર આપી રોષ વ્યક્ત કર્યો હતો આ પ્રસંગે સુનિલસિંહ પરમાર પરસોત્તમ દાસ જયપ્રકાશ ચાવડા સહિત અગ્રણીઓ મોટી સંખ્યામાં ઉપસ્થિત રહી અને રોષ વ્યક્ત કર્યો હતો લોકસભાની ચૂંટણીમાં મોટું નુકસાન થશે તેવી ચીમકી પણ તેમના દ્વારા ઉચ્ચારવામાં આવી હતી भारत देश के कैबिनेट मिनिस्टर श्री परसोत्तम रूपाला जी ने भारत देश के जो क्षत्रिय राजपूत समाज के बेटियों ऊपर बहनों के ऊपर जो अनशन बोले हैं गलत टिप्पणियाँ की है उन्होंने बोला था कि जब अंग्रेजों का शासन था तब राजपूत और क्षत्रिय समाज की जो बेटियाँ थीं उनको उनके साथ बेटी और रोटी का व्यवहार था ये दरअसल गलत बात है राजपूत और क्षत्रिय समाज का भव्य इतिहास रहा है जब जब भारत देश पे आफत आई है आज नहीं बरसों से क्षत्रिय और राजपूत समाज हमेशा लड़ाक रहा है सबके साथ लेकर चला है और भारत देश की रक्षा की है ऐसे समाज के ऊपर जो कैबिनेट मिनिस्टर ने जानबूझकर जो टिप्पणी है उससे पूरे गुजरात और भारत के राजपूत और क्षत्रिय समाज में और जो लोकशाही में मानते सब समाज में बहुत ही ज़्यादा गुस्सा है और लोग चाहते हैं और सत्रिय समाज और राजपूत समाज की मांग है कि जो परसोत्तम रूपाला जी है वो तुरंत गिरफ्तार हो उनके ऊपर लीगल एक्शन लिया जाए और उन्होंने जो बोला है उन पर माफ़ी मांगी जाए कल भी उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया था कि मैं जो स्टेटमेंट देता हूँ उन पर मैं खड़ा रहता हूँ कभी मैं पीछे नहीं हटता और वो उन्होंने ऐसा बोला कि भाजपा भाजप की ओर से जो मुझे मिला है जो ठपका मिला है भाजपा की ओर से उसके लिए मैं माफ़ी मांगता हूँ आज भी उन्होंने जो बोला है उस पर उन्होंने कोई रंज नहीं है इसलिए और इस बात पे हमारी बहनों ने भी पूरे गुजरात में आवेदन पत्र दिया है इस बार वो रूपाला जी पाँच बार भी माफ़ी मांगे उनको माफ़ी नहीं मिल सकती सरकार से हमारी मांग मांग है कि पुरुषोत्तम रूपाला जी की धरपकड़ की जाए और आई पी धारा के तहत जो भी गुना है बनता है जो आदमा आम आदमी के साथ किया जाता है वो किया जाए और उनकी धरपकड़ की जाए ताकि आगामी लोकसभा चुनाव में इसका असर भाजपा को देखने को मिलेगा भुगतना पड़ेगा क्योंकि जो समाधान किया था वो कुछ गिने चुने हमारे राजपूत और क्षत्रिय भाई है उनके साथ उनकी बातचीत हुई थी पर हम उससे गुजरात और पूरे भारत देश के क्षति राजपूत समाज उससे हम सहमत नहीं है हम चाहते हैं कि रूपालाजी की धरपकड़ हो और भारत सरकार उन पर एक्शन ले और जो राजकीय षड्यंत्र है कि समाज समाज के बीच द्वेष पैदा करना और समाज समाज को लड़ाना ये बहुत ही गंभीर बाबत है उन पर सरकार एक्शन लेगी ऐसा हमारी मांग है।